हेलो गाइस, हाउ आर यू? वेलकम बैक टू माय चैनल रानी मेहतियान प्रोडक्ट रिव्यू। आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो बहुत अच्छा है। जो आजकल सबसे पहले तो आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। और अगर आप मेरी वेबसाइट जो है गूगल है उस पर रानी मेहतियान सर्च करोगे तो ये सारे जिस चीज़ का मैं रिव्यू देती हूँ, जो प्रोडक्ट ख़रीदती हूँ मीशो या फ्लिपकार्ट मंत्रा सबसे, तो उस पर देख लेना। अगर आप लोगों को कोई चीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ ख़रीद सकते हो आप लोग। मैं इसका रिव्यू देती रहती हूँ और आप लोग ज़रूर देखना। चलो आज का वीडियो मैं बताती हूँ किस चीज़ के ऊपर है। अभी थोड़े दिन पहले अभी थोड़ा ही दिन हुआ। सबसे पहले तो हस्बैंड को सर्दी जुकाम खांसी हो गया। आपको पता है मौसम चेंज होता है तो फ़र्क तो पड़ता है, क्योंकि बच्चों को भी हो गया था सर्दी जुकाम, क्योंकि उनके फादर को हुआ तो उनको भी होगा। एक मैं ही बच रही हूँ। अभी मैं आपको बताती हूँ मैं क्यों बच रही हूँ। उसका भी कुछ कारण है। चलो, और ये से सर्दी भी ठीक होगी, खांसी भी। जैसे ही आपको महसूस लगे ना छींक आ रही हैं तो इसे ज़रूर बताना, कुछ नहीं करना। और आपको ये बहुत आसान है इसे बनाना। ये जैसे पैरों में भी दर्द होता है और ये सब मतलब ये पूरा ठीक कर देगा ये काढ़ा। आज मैं आपको काढ़ा बनाना दिखाऊंगी और ये बहुत आसान है इसे बनाना। और ये आपके फैमिली में चाहे आपकी तबीयत ख़राब हो ना हो, और ये बहुत अच्छा है। जैसे पेट में कब्ज़ ही बन जाती है उसको भी ठीक करता है। हाँ, मेरी कब्ज़ ज़रूर बन गई थी, क्योंकि आपको पता है नवरात्रे अभी गए हैं। थोड़े दिन पहले नवरात्रों में दही नहीं खाई, क्योंकि मेरे थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम हो जाती। मैं दही कम खाती हूँ तो दही नहीं खाई थी, तो थोड़ा तला हुआ तो खाना ही पड़ता है। एक टाइम कुट्टू के आटे की रोटी, सारे दिन कुछ नहीं खाते तो थोड़ा उससे फ़र्क पड़ जाता है। तो और थोड़ा मैं उसकी वजह से थोड़ा गले में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी थोड़ी सी, तो मैंने एकदम से ये करा। अगर आपको होती है, और एक तो खांसी ठीक कर देगा ये काढ़ा। अगर आपको ज़्यादा ही हो रही है खांसी, बलगम जैसे जम रहा है, पहली बात तो ये काढ़ा ही ठीक कर देगा। तो थोड़ी जैसे विक्स होती है वो, उसमें जो ऐसा ये होता है ना, उबलते पानी में पहले तो एक पतीला पानी उबाले और 1 चम्मच उससे विक्स डाल ले और उसकी भाप ले ले। बस आपका जो छाती का जो बलगम है वो पूरा निकल जाए। चाहे बच्चे हों कोई भी हो, सबको। ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो थोड़ा सा आप विक्स ही लगा देना, क्योंकि छोटे बच्चों को भाप देने में थोड़ी परेशानी हो जाती है। 10 साल से नीचे वालों को, उनसे ऊपर वालों को जो लगा ले सकते हैं भाप तो उन्हें कर। चलो मैं आपको बताती हूँ क्या है। बहुत आसान है बनाना। ये नुस्खा है, मैं आपको इसका वीडियो साइड में दिखा दूँ। ये है, ये अमरूद के पत्ते, ये 3-4 पत्ते मिला के इसको आपको बनाना है। ये है जो नहीं जामुन के पत्ते, ये अमरूद के पत्ते, ये 10-15 डाल लेना। 10 पत्ते ये इसके जामुन के डाल लेना, 10 पत्ते अमरूद के गिरना। बिल्कुल ताज़े होने चाहिए। देख रहा बिल्कुल ताज़े, अभी मैं तोड़ के लाई हूँ, अभी मैं बनाने वाली हूँ और आपको साइड में वीडियो दिखा रही हूँ। ये जामुन के पत्ते हैं, ये अमरूद के पत्ते हैं और ये नींबू के पत्ते हैं। ये देखो ये भी ताज़े हैं, अभी लाई हूँ मैं तोड़ के। ये नींबू के पत्ते हैं और ये होते हैं, क्या कहते हैं इसे, लिपस्टिक। ये थोड़े से सूख गए, सुबह सुबह लाए थे ये। कोई बात नहीं, अगर सूख भी जाते हैं, आप ज़्यादा से मंगा लेते तो कोई बात नहीं, इसे तोड़ के रहते। पर आप ना पूरी डंडी मत तोड़ लेना, बच्चे से मंगाते हैं पूरी डंडी प्लीज़, क्योंकि पेट को नुकसान होता है। जैसे एक लीव हो गई, ये इस तरीके से तोड़ के लाना। वो बच्चे से कहा था वो सारे मतलब उसकी टैंडी तोड़ लाया। ऐसे मत करना, पेड़ों को भी थोड़ा दुख होता है, आप लोग भी पता है। ये हैं लिपस्टिक के पत्ते और ये हैं शीशम के पत्ते। ये भी बच्चा ही तो है, उसने तोड़ लिया। ये आप जब भी लेके आओ तो इसके पत्ते ही तोड़ के लाना। इन सबको उबालना है, सारी चीज़ें मिक्स करके उबालना है, क्योंकि लौंग काली मिर्च इसमें नहीं गिर सकते, क्योंकि गर्मियाँ चल रही है। अगर हम लौंग काली मिर्च ज़्यादा गिरेंगे तो, अगर आप उस टाइम सर्दियाँ चल रही हैं तो आप लौंग काली मिर्च मैं दोनों दिखाती रहूँगी वीडियो। ये साइड में लौंग काली मिर्च वाला दिखा रही हूँ और इसमें इन सबको कूटना हो तो आप कूट सकते हो, नहीं तो ऐसे ही उबाल लो इन्हें। अगर आपके पास मामजस्ता है तो उसमें कूटना कूट लो, नहीं तो ऐसे ही उबाल दो। मैंने तो ऐसे ही उबाल दिया थोड़ा सा। आपको पता है, बोलने से ही पता चल रहा होगा खांसी थोड़ी सी हो रही, कोई बात नहीं। इसका पानी पीऊँगी। और 1 लीटर पानी लेना और उसका कम से कम आपको इन उबाल के 1 पाव से थोड़ा सा ऊपर हो जाए कोई बात नहीं। उसका 1 लीटर का आधा किलो भी कर सकते हो, क्योंकि अभी पानी जैसे जितना पियेंगे हम शरीर के लिए उतना अच्छा होगा। जब भी आपको प्यास लगती है तो पी लो। एक चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि मौसम बदल रहा है, ठंडा पानी फ्रिज का पानी क्यों पीते हो? आप तो खुद ही बीमार होते हो। और जैसे एसी में से आप बाहर जाते हो तो घर से ठंडा पानी पी के चले जाते हो, ऐसा मत किया करो। एसी का पानी, नॉर्मल साधारण पानी पिया करो। अगर ज़्यादा मतलब ऐसे तो आजकल आरओ वगैरह ये सब है, पर शुद्ध पानी का ज़्यादा लगता तो घड़े में
जैसा होता घड़े में भर के रख दो, जितनी गंदगी है घड़े के अंदर ही जम जाती है। अगर आपको ज़्यादा लगता है तो एक दो घड़े ले लो, उसमें छेद कर लो, उसमें थोड़ा सा कपड़ा लगा दो, एक एक बूंद टपकता रहेगा। जो सबसे नीचे का घड़ा होगा उसमें से पानी पियो। ये फ्रिज का पानी पीने से ही तो हम बीमार होते हैं। आप ऐसे मत क्या करो, जैसे बाहर कहीं जा रहे तो फ्रिज का पानी पी के ना जाया करो, क्योंकि जो हमारा फ़ायदा कुछ नहीं होता फ्रिज का पानी पीने, क्योंकि वो उससे कोई फ़ायदा ही नहीं है। वो एकदम से जैसे होता है ना, गला यहाँ से सूखने लगता है, जैसे हम धूप में गए और एक गला यहाँ से सूखने लग जाएगा। अगर आप नॉर्मल पानी पीते हो तो बहुत अच्छा है। फ्रिज का पानी तो वैसे भी नुकसानदायक है। ये आपको मैंने ये बताया काढ़ा, इससे सर्दी जुकाम बुखार, ये गले में टॉन्सिल वगैरह ये हो जाते हैं, ये सब इससे ठीक हो जाएंगे। और आप चिंता मत करें, एक ये हमेशा पीते रहना। ऐसा नहीं कि अभी आपकी तबीयत ख़राब हो रही है, सर्दी जुकाम हो रहा तो आप इसे मतलब पी रहे हो, ऐसा मत करना। इसे तो हमेशा पी ही सकते हो, ये काढ़ा बहुत अच्छा है। और गर्मियों में तो आप ठंडा ही मतलब इसे पका के रख लो, ठंडा ही पीना है, इसे गर्म करने की ज़रूरत नहीं है बार बार। अगर सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में थोड़ा सा गर्म करके पीना, गुनगुना करके, तो बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहता है। और हमारा जैसे होता है सर्दी गर्म, उसी हिसाब से हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर है उसी हिसाब से होता है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। प्लीज़ ये करके देखो आप ये नुस्खा, और ये बहुत अच्छा लगेगा। और आपकी सर्दी जुकाम खांसी सबकी, ये कोई भी पीला, छोटा बच्चा कुछ भी है। और ये इसमें हाँ सॉरी, मैं गिलोई तो बताना भूल गई मैं। गिलोई अगर आपके पास लगी हो तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। एलोवेरा जो है अगर आपके पास लीव है, वो भी मैं आपको ये दिखा रही हूँ। इसको कट करके एक एक टुकड़ा खाते रहें, चाहे वैसे भी खाते रहें, चाहे एक खा लो, दो खा लो, कितने जितने भी खाने हो खा लो। उससे पेट में ठंडक रहेगी, गैस नहीं बनने की उससे। जिसकी किसी के गैस बन जाती है उसके लिए बहुत अच्छा है। चलो इतना ही है, वीडियो बड़ा हो रहा, बताने को तो बहुत कुछ है, फिर आप लोग देखोगे नहीं पूरा वीडियो बड़ा बना दूँगी। तो चलो खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, नमस्कार।